हेलो मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का हमारे एक नए वीडियो में। प्यारे बच्चों, आज की इस वीडियो में ड्राइंग करेंगे और 2D शेप को इन रंगों से कलर करेंगे। तो चलिए बच्चों, कलर के नाम जान लीजिए। ये है हमारा येलो कलर, येलो कलर। और ये है हमारा रेड कलर, ये है हमारा ग्रीन कलर। क्या है बच्चों? ये है ब्लू कलर। और ये है ग्रीन कलर, ये है ग्रीन कलर। और ये है कौन से कलर? ये है पिंक कलर। और ये है ब्लैक कलर। तो मेरे प्यारे बच्चों, सबसे पहले इन सभी टूडी शेप को ड्रॉ करेंगे। ये है टूडी शेप। कौन सा शेप? स्टार। ये है हमारा स्टार, स्टार। ये है पैरालेलोग्राम, पैरालेलोग्राम। और ये क्या है बच्चों? राउंड स्क्वायर। ये है राउंड स्क्वायर। ये है सर्कल, सर्कल। ये है एल शेप, स्टार। ये है स्टार। ये है स्टार। चलिए प्यारे बच्चों, इसके अंदर कलर को फिल करते हैं। ये है येलो कलर, येलो कलर स्टार। ये है येलो कलर, येलो कलर, येलो कलर स्टार। ये है रेड कलर, रेड कलर। ये है हमारा पैरालेलोग्राम। ये है रेड कलर, पैरालेलोग्राम। ये है ब्लू कलर, ब्लू कलर, ब्लू कलर। ये है ब्लू कलर, राउंड स्क्वायर। ये है ग्रीन कलर। क्या है प्यारे बच्चों? ये है हमारा ग्रीन कलर, ग्रीन कलर, सर्कल। ये है पिंक कलर, ये है पिंक कलर, पिंक कलर, एल शेप। ये है ब्लैक कलर, स्टार। आपको कौन सा स्टार अच्छा लग रहा है बच्चों? ये वाला या ये वाला? प्यारे बच्चों, वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। मेरे प्यारे बच्चों, एक बार फिर से इन सभी टूरिस्ट शेप के नाम जान लीजिए। सर, स्टार,
पैरेललोग्राम, राउंड स्क्वायर, सर्कल, एल शेप, स्टार।